नमस्कार दोस्तों, आज हम ऐसे 12 क्वेश्चंस सोल्व करेंगे जो सभी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम में इम्पोर्टेंट है। तो चलिए शुरू करते हैं। प्रश्न 1, कंप्यूटर के यांत्रिक, वैद्युत तथा इलेक्ट्रॉनिक भाग क्या कहलाते हैं? ऑप्शन है आंसर है ए, हार्डवेयर। प्रश्न 2, एमएस वर्ड में नया पृष्ठ आरंभ करने के लिए कौन सी की दबाई जानी चाहिए? ऑप्शन है आंसर है सी, कंट्रोल प्लस एंटर। प्रश्न 3, कौन सी इनपुट डिवाइस है? ऑप्शन है आंसर है डी, ए और बी दोनों। प्रश्न 4, डाटा व प्रोग्राम कहाँ जाते हैं, उसे क्या कहा जाता है? ऑप्शन है आंसर है डी, सीपीयू। प्रश्न 5, हार्ड डिस्क की क्षमता किससे मापी जाती है? ऑप्शन है आंसर है डी, गीगाबाइट से। प्रश्न 6, कंप्यूटर को इंटरनेट से किससे जोड़ता है? ऑप्शन है आंसर है डी, मॉडेम से। प्रश्न 7, कंप्यूटर कौन सी भाषा समझाता है? ऑप्शन है आंसर है ए, उच्च स्तरीय भाषा। प्रश्न 8, 4 बिट्स किसके बराबर होता है? ऑप्शन है आंसर है बी, 1 निबल के बराबर। प्रश्न 9, कंप्यूटर को जाने वाले डाटा को क्या कहते हैं? ऑप्शन है
आंसर है सी इनपुट। प्रश्न 10 इनपुट का आउटपुट में रूपांतरण किसके द्वारा किया जाता है? ऑप्शन है आंसर है सी इनपुट आउटपुट यूनिट द्वारा। प्रश्न 11 मेमोरी बैंक किसे कहते हैं? ऑप्शन है आंसर है बी हार्ड डिस्क को। प्रश्न 12 रैम को क्या कहा जाता है? ऑप्शन है आंसर है डी ए और बी दोनों। धन्यवाद।